अस्सलाम वालेकुम गाइस। ये अपने पास जोशीना आई हमदर्द ब्रांड की जो हर्बल कॉज एंड कोल्ड रेडीमिक्स है और फाइट फर्स्ट साइन ऑफ द कोल्ड एंड कोल्ड, नो रिवर्स फार्मूला, नो अल्कोहल, फॉर थायराइड एंड कैचिंग एंड स्वेलिंग 2-3 में भी काम आती है। ये हमदर्द की जोशीना सिरप है। तो आइए चलिए इसके इंग्रेडिएंट देखिए, जिसे हिंदी में ट्रांसलेट किया गया है। जोशीना इज ए ट्रस्टेड एज ओल्ड यूनानी रेडीमेड cold and coach. Take Joshina first sign to cold herbal formula will protect for your throat and catcher and cold. So enjoy your season and stay protect with Joshina syrup. तो इसके फार्मूले देखिए, इसमें मुल्तानी मिट्टी ऐड किया गया है और उन्नाब ऐड किया गया है और इसमें अमृतल्स ऐड किया गया है और तुलसी ऐड किया गया है और ये अपने हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिट चीज़ है। और ये 200 ml की है जोशीना सिरप फॉर गुडनेस ऑफ नेचुरल हर्बल्स और हमदर्द ब्रांड की है ये जोशीना सिरप। इसका MRP देखिए 140 रुपीज़ है। 200 ml आती है, इसमें 100 ml में भी आती है जोशीना। ये 200 ml की मैं बता रहा हूँ वीडियो आपको। इससे कॉम्पोजिशन देखिए, इसमें और बेनिफिट के आइटम ऐड किए गए हैं। तो टेक मिक्स 10 ml जोशीना इन 100 ml वार्म वाटर, टेक बिफोर ब्रेकफास्ट, एट बेड टाइम यूज़ करना है। चिल्ड्रन हाफ टी स्पून लेना है, अबूफ 2 स्पून लेना है। और 140 की आती है हमदर्द की जोशीना, जो बहुत बेनिफिट देती है सीज़न में। ये तो अभी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करिए, आपकी तरफ मैं लोकेशन भेजूँगा। मेडिकल शॉप या आपको यूनानी शॉप पर मिल जाएगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।